बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका मुआलिज हकीम राशिद महमूद अलवी। आज का मेरा मौजू है खांसी, जिसे सवाल, सुरफा, कफ और ब्रोंकाइटिस भी कहते हैं। नाज़रीन, वीडियो देखने से पहले मेरा चैनल गुलज़ार सेहत को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि बहुत सारे लोग इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। खांसी एक हरकत है जो फेफड़ों की तकलीफ़देह मादा को दूर करती है। खांसी हमेशा उसी वक्त होती है जब फेफड़े कोई चीज़ खारिज करना चाह रहे होते हैं, उस वक्त ये खांसी शुरू होती है और ये फेफड़ों की बीमारियों की ही एक अलामत है। इसके चंद एक असबाब भी आपके सामने रखता हूँ। सर्दी लगना, दायमी नज़ला ज़ुकाम, नमोनिया, गर्द गुबार, धुआँ, गर्म सर्द हवा, वबाई नज़ला ज़ुकाम, अमराज़ क़ल्ब, अमराज़ तनफ़्फ़ुस और गुर्दे की सोजन वगैरह। और इसके अलावा वबाई तौर पर भी ये बीमारी फैलती है, वायरल इन्फेक्शन जिसको कहा जाता है। और ये बेसिकली मदाफ़ती निज़ाम जो है जब कमज़ोर होता है, फेफड़े कमज़ोर होते हैं, तो फिर खांसी शुरू हो जाती है। इसमें विटामिन ए और विटामिन डी की ज़रूरत होती है और जिन चीज़ों के अंदर ये पाया जाता है उनका इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए। खांसी दो तरह की होती है, खुश्क खांसी और बलगमी खांसी। पिछली वीडियो में बलगमी खांसी के बारे में मैंने बताया था और उसके बारे में 2 नुस्ख़ाजात भी पेश किए थे। आज खुश्क खांसी के हवाले से आपको नुस्ख़ाजात बताता हूँ। खुश्क खांसी जब होती है तो उसमें बलगम बहुत कम खारिज होता है और ये मर्ज़ जो है अमराज़ गुर्दा, अमराज़ दिल और जोड़ों के दर्द वाले मरीज़ों को ज़्यादा होता है। और अगर खुश्क खांसी पर तवज्जो न दी जाए तो ये फेफड़ों में ज़ख़म पैदा कर देती है। नुस्खा नोट फरमा लें। बादाम मुकश्शर यानी छिले हुए बादामों को 2-4 घंटे पहले पानी में भिगो दें, बल्कि रात को भिगो दें और सुबह सवेरे उनको छील के उनको रख दें ताकि उनके अंदर से नमी ख़त्म हो जाए और वह बिल्कुल खुश्क हो जाए। 50 ग्राम सौंफ, 40 ग्राम गोंद कीकर, 30 ग्राम 7 मुलट्ठी 24 ग्राम और काली मिर्च 12 ग्राम। बादाम मुकश्शर 50 ग्राम, सौंफ 40 ग्राम, गोंद कीकर जिसको गोंद बबूल भी कहते हैं 30 ग्राम, 7 मुलट्ठी 24 ग्राम और काली मिर्च 12 ग्राम। इनका सफ़ूफ बना लें और 2 से 3 ग्राम सुबह शाम नीम गर्म पानी या कहवे के साथ इस्तेमाल कर लें तो ये खुश्क खांसी का बहुत ही आज़मूदा नुस्खा है। इसके अलावा अगर आप ये नुस्खा नहीं बना सकते तो बनी बनाई मेडिसिन भी मार्केट से मिल जाती हैं। हमदर्द का एक माजून है दियाकूज़ा, बाकी कंपनियां भी बनाती हैं। दियाकूज़ा आधी चम्मच सुबह, आधी चम्मच शाम। अर्क गाउज़बान 10 बड़े चम्मच के अंदर 2 चम्मच शरबत एजाज़ मिला के उसके साथ ये दियाकूज़ा आधी आधी चम्मच लेनी है। यानी आधी चम्मच दियाकूज़ा माजून खाकर ऊपर से अर्क गाउज़बान 10 बड़े चम्मच के अंदर 2 चम्मच शरबत एजाज़ मिलाकर ऊपर से वो पी लेना है। सुबह शाम लें। अगर शिद्दत मर्ज़ है तो आप 3 दफ़ा भी ले सकते हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ 2 से 3 दिन के अंदर अंदर आपकी खुश्क खांसी ठीक हो जाएगी और आप सेहतमंद हो जाएंगे और हशाश बशाश हो जाएंगे। अपनी सेहत का ख्याल रखा करें। सेहत के हवाले से कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं, मेरे मकतब पे तशरीफ़ ला सकते हैं। आने से पहले अपॉइंटमेंट लेना ज़रूरी है। अल्लाह पाक आपका हामी और नासिर हो। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।